मेरे चैनल के साथ जुड़ने के लिए सब्सक्राइब ऑप्शन पर क्लिक कीजिए और मेरे साथ अपडेट रहने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए। नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूं मैं आप सबका अपने चैनल पर। दोस्तों, मैं आप सबको दिल से धन्यवाद देना चाहता हूं कि आप लोगों ने मेरे चैनल को इतना सपोर्ट किया, इतना प्यार दिया। आप लोग मुझे इसी तरह सपोर्ट करते रहिए ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले आप लोगों के लिए इस तरह के वीडियोस बनाने का। दोस्तों, आज हम अपनी अल्फाबेटिकल सीरीज को आगे बढ़ाते हुए बात करेंगे अंग्रेजी अक्षर वाई से शुरू होने वाले नाम वाले व्यक्तियों के स्वभाव के बारे में। दोस्तों, वाई नाम के बहुत से लोग हैं जो बहुत फेमस हैं और उनका दुनिया में काफी नाम है, जैसे यामी गौतम, यश चोपड़ा, युक्ता मुखी। इसी तरह से हम बहुत से नाम देख सकते हैं। दोस्तों, अगर आप वाई नाम वाले लोगों के बारे में जानकारी जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। और दोस्तों, अगर आपका कोई भी फेवरेट स्टार हो जिसका नाम वाई से शुरू होता है या कोई भी फेमस व्यक्ति हो तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइए कि वो कौन है। दोस्तों, वाई नाम वाले लोग बहुत ही सुंदर और आकर्षक होते हैं और इनकी पर्सनालिटी भी बहुत अट्रैक्टिव होती है और इनकी पर्सनालिटी देख लोग खुद ब खुद इनकी ओर आकर्षित हो जाते हैं। दोस्तों, सबसे पहले इनके स्वभाव के बारे में बात करते हैं। दोस्तों, ये लोग स्वभाव से बेहद संवेदनशील होते हैं और ये लोग कम बोलना पसंद करते हैं और अपने में ही खोए रहते हैं। परंतु जो इनके सबसे करीबी लोग होंगे उनसे बहुत ज्यादा बोलेंगे, गपशप करेंगे। इन लोगों के साथ इनका व्यवहार बिल्कुल ऑपोजिट हो जाता है। वाई नाम वाले लोग अकेलेपन को पसंद करते हैं। ज्यादा भीड़ भाड़ वाली जगह या ज्यादा लोगों की भीड़ के विपरीत इनको अकेला रहना ज्यादा अच्छा लगता है। ये लोग काफी स्पष्टवादी होते हैं, इसीलिए पीठ पीछे बात करने की बजाय ये सामने वाले के मुंह पर ही बात कहते हैं, फिर चाहे उन्हें बात कड़वी लगे तो लगे। इसलिए लोग इन्हें मुंहफट स्वभाव का भी मानते हैं। अपने इस स्वभाव के कारण ये कई बार अकेले पड़ जाते हैं, लोग इनसे दूरी बना लेते हैं। लेकिन वाई नाम वाले लोग इस पर ध्यान देने के बजाय अपने करियर को आगे बढ़ाने और सफल बनाने की तरफ ध्यान देते हैं और इतना सफल हो जाते हैं कि उस समय जो लोग इनसे दूरी बना के गए थे वही वापस इनसे जुड़ते हैं। वैसे तो ये लोग संवेदनशील, कम बोलने वाले और शांत होते हैं, परंतु जब इनको गुस्सा आता है तो ये इतने ज्यादा आक्रामक हो जाते हैं कि सामने वाले की हवा टाइट हो जाती है। दोस्तों, ये लोग कहीं इस गुस्से को अगर पॉजिटिव तरीके से ले ले, यानी गुस्से को सामने वाले के ऊपर जताने के बजाय अपने करियर को सफल बनाने के लिए एक मोटिवेशन की तरह यूज करें तो बहुत सफलता पा सकते हैं। लेकिन इसके विपरीत अगर नेगेटिव तरीके से यूज करें तो अपनी लाइफ भी खराब कर लेते हैं। ये तो हो गई इन लोगों के स्वभाव की बात। अब बात करते हैं इनके करियर के बारे में। दोस्तों, ये लोग अपने में ही खोए रहते हैं और हमेशा अपने करियर को बेहतर बनाने के लिए विचार करते रहते हैं। ये लोग अपने करियर के बारे में बहुत ही ज्यादा सजग होते हैं और इसी विषय पर हमेशा मंथन करते रहते हैं। वाई नाम वाले लोग हमेशा प्लानिंग करके ही काम करते हैं, चाहे काम कैसा भी हो। बिना प्लानिंग के ये लोग काम नहीं करते। बिना सोचे समझे किसी भी कार्य में हाथ नहीं डालेंगे। पहले उसकी पूरी गहराई तक जांच करेंगे, उसके बाद ही आगे कदम बढ़ाएंगे। हालांकि इनको सफलता पाने में थोड़ा समय जरूर लगता है, लेकिन एक बार ये सफल हो जाए तो वो सफलता स्थायी रूप से इनके साथ रहती है और बाद में इनके पास में पैसों की भी कोई कमी नहीं रहती। दोस्तों, ऐसे लोग वैज्ञानिक, दार्शनिक और कल्पनाओं से संबंधित जो भी काम है उनमें बहुत सफल होते हैं। दोस्तों, अब इनके प्यार के स्वभाव के बारे में जान लेते हैं। ये लोग हर रिश्ते को लेकर बहुत खुले विचारों वाले यानी कि ओपन माइंडेड होते हैं और उन रिश्तों को निभाने की ये भरपूर कोशिश भी करते हैं। ये लोग बहुत रोमांटिक होते हैं और अपने साथी से बहुत ज्यादा प्यार करते हैं और अपने प्यार के लिए कुछ भी करने को तैयार रहते हैं। सेक्स के प्रति इनकी रुचि बहुत ज्यादा रहती है और इनके अफेयर भी बहुत होते हैं। अपनी जवानी में कदम रखते ही ये प्यार मोहब्बत में पड़ने लग जाते हैं और इनके पीछे कहीं ना कहीं इनकी अच्छी पर्सनालिटी भी कारण होती है, क्योंकि लोग इनकी तरफ आकर्षित होते हैं। दोस्तों, इनको अपनी साथी की बातें जरा कम ही याद रहती है,
लेकिन इनका दिल सच्चा होता है, तो इनकी ये गलतियां भी माफ हो जाती है। दोस्तों, इनकी ये खूबी ये भी होती है कि इनका साथी इनसे ज्यादा दिन नाराज नहीं रह सकता, क्योंकि ये किसी न किसी तरह से अपने साथी को जल्दी ही मना लेते हैं। अगर इनका साथी इनके लिए अच्छा खाना बनाए और इनको खिलाए तो ये तारीफ करने में भी बिल्कुल कंजूसी नहीं करते। ये लोग जिसे भी प्रेम करते हैं उनका स्पर्श बहुत पसंद करते हैं। स्पर्श यानी कि बार बार प्यार से टच करना, हाथ पकड़ना, कंधे पर हाथ रखना, और उनका साथी भले ही पास में बैठा हो तो भी उन्हें अपनी मौजूदगी का एहसास कराना। इस तरह की टच वाली फीलिंग इनको बहुत पसंद होती है। इस बात का हर समय एहसास कराते रहेंगे कि वो उनसे कितना प्यार करते हैं, अपने साथी को कभी भूलने नहीं देंगे। दोस्तों, अब बात करते हैं इनके गुणों के बारे में। दोस्तों, इनका सबसे बड़ा गुण यह होता है कि अगर कोई इनसे सलाह मांगे तो ये हमेशा सही सलाह और सही मार्गदर्शन ही करेंगे और इतनी अच्छी तरह से गाइड करेंगे कि सामने वाले का काम बन ही जाएगा। इसीलिए इनसे सलाह लेना सबके लिए हितकारी होता है। दोस्तों, ये लोग अपना करियर अपने हिसाब से चुनते हैं, यानी अपनी पसंद का काम चुनते हैं और उसी कार्य क्षेत्र में जाते हैं जहां के वो पक्के खिलाड़ी हो। ये लोग अपने काम में हमेशा बेस्ट परफॉर्मेंस देना ही पसंद करते हैं। काम में किसी प्रकार की कमी हो तो ये इसको बर्दाश्त नहीं करते और ये एक इनका बहुत बड़ा गुण होता है और ये एक बहुत बड़ा कारण होता है इनका जीवन में सफल होने का। दोस्तों, ये लोग अपनी चीजें दूसरों के साथ शेयर करना पसंद नहीं करते और ना ही किसी के काम में दखल अंदाजी करना पसंद करते हैं। ये अपने में मस्त रहते हैं और सामने वाला क्या कर रहा है इससे इनको कुछ खास लेना देना नहीं होता। तो दोस्तों, इस प्रकार के होते हैं वाई नाम वाले लोग। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर कीजिए इसे अपने दोस्तों रिश्तेदारों को, ताकि सब लोग ये जानकारी देख सकें। और अगर आप किसी वाई नाम वाले व्यक्ति को जानते हैं तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको ये जानकारी कहाँ तक सही लगती है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिए, ताकि आप मेरे आने वाले वीडियो सबसे पहले देख सकें। वीडियो को अंत तक देखने का और मेरे साथ जुड़े रहने का बहुत बहुत धन्यवाद।